क्या आपने पेड़ के अंदर की आवाज या फिर केचुए की मिट्टी खाते समय की या फिर पौधे को पानी पीने की साउंड को सुना है? तो सबसे पहले जम चुकी झील में घोल करके जब एक हाइड्रोफोन को डाला जाता है तो कुछ ये सुनाई देता है। और जब एक स्पेशल माइक को केचुए की कॉलोनी में रखा जाता है तो ऐसी आवाज आती है। पेड़ पौधे पानी कैसे पीते हैं, आवाज को सुनिए जरा। और लास्ट बट नॉट द लीस्ट, पेड़ के अंदर की आवाज कैसी आती है।